जहरीला कफ सिरप पीने से सोमवार रात को एक और बच्चे की मौत हो गई। छिंदवाड़ा निवासी नवीन डहरिया की 1.5 साल की बेटी धानी डहरिया ने नागपुर में इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। बच्ची की किडनी पूरी तरह फेल हो चुकी थी। उसे 26 सितंबर को नागपुर मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती कराया गया था। नागपुर से पहले परासिया में उसका इलाज डॉक्टर प्रवीण सोनी ने ही किया था। तामिया ब्लॉक के जूना पानी गांव में रहने वाले नवीन डहरिया का कहना है कि धानी को भी कोल्ड ड्रिप सिरप दिया गया था। इस मौत के साथ ही छिंदवाड़ा जिले में मृत बच्चों का आंकड़ा अब 15 पर पहुंच गया है, जबकि कुल संख्या 17 हो गई है। सरकार ने मामले की जांच के लिए स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई है। जबलपुर, छिंदवाड़ा, बालाघाट और मंडला जैसे जिलों के ड्रग इंस्पेक्टर शामिल है। सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने मध्य प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर दिनेश मौर्य को हटा दिया है। उन्होंने खाद्य एवं औषधि प्रशासन के उपसंचालक शोभित कोष्टा, छिंदवाड़ा के ड्रग इंस्पेक्टर गौरव शर्मा और जबलपुर ड्रग इंस्पेक्टर शरद जैन को सस्पेंड करने के निर्देश भी दिए हैं। लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के संचालक दिनेश श्रीवास्तव को फूड और ड्रग कंट्रोलर का अतिरिक्त चार्ज दिया गया है।